हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। आपण को सबुजिमा सुब्रत एक्सप्रेस को स्वागत करुँ। मु सुब्रत कुमार। देखु फ्लिपकार्ट आसी गोटे मिनी फैन गोटे आसी मो पुओ मगई को आर जो पैकेजिंग देखिपे एत भल भाव पैकेजिंग करा सब थर भल आसे पैकेजिंग एत भल है पूरा निम्न मानर ये हूँ गोटा पर्सनाल गोटे फैन गोटे आपको विशेष कर मो पुओ आनी देखिया अनबॉक्सिंग करिया। एथिरे कौन अच्छी मात्र 1000 टका पड़ुची। 1000 ऑफर टाइम रे आउरी कम पड़ जाए 950 970 यही भाया पड़ियो। किंतु अनबॉक्सिंग कर दो आजना किंतु पैकेजिंग टा पूरा लो माने आ भीतर सब देखंतु ये तार वारंटी पेपर अच्छी 6 मास अच्छी यूएसबी रे चलो। आउ देखंतु बॉडी होल्डर मध्य अच्छी तार होल्डर पार्ट अच्छी क्लिप मध्य रही एलईडी इंडिकेटर अच्छी स्विच ऑफ करने अच्छी तापर टाइप सी रो केबल एटा चलो यूएसबी सॉकेट मध्य भीतर पछपटर अच्छी देखिबा। ये फाइनली आम हूँ फैन देखिपे आ सब अच्छी सब रोटेट करने अच्छी सब क्यों टाइप रोटेशन करेंगे। देखो ये आसीगला आम यूएसबी केबल आसीगला ये बजाज कंपानी किंतु केते वर्ष दे वारंटी 1 ईयर दे वारंटी देची बजाज रो। ये तार वारंटी पेपर तार है अच्छी गोटे वर्ष आ ये पछपटे है देखिपे तार सब स्विच अच्छी चार्ज ना बोधे चार्ज बसला एटा घोर चलतु चार्ज कर देखा केमी घोरुची ना नहीं। यूएसबी नहीं कि जो पॉइंट अच्छी ना भल भाव कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट है ये देखो पूरा इंडिकेटर अच्छी जलिब जला देखते एपटे है पवन है तार बुलूची छोट पिला ठीक भल अच्छी। पावर बैंक रे भी चलो। आज अनबॉक्सिंग पर्सनल फैन बजाज रो भल लगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे। रोचे नमस्कार।